ऑफिस से थक के आओ और कुछ बनाने का मन ना हो एंड मिसिंग माँ के हाथ का स्वाद। मुझे भी बहुत याद आ रहा था, बट गेस व्हाट, आई फाउंड द सोल्यूशन। दिल्ली एनसीआर वालों, अब घर जैसा खाना मिलेगा घर बैठे ही, थैंक्स टू टिफिट ऐप। यहाँ आपको मिलेंगे होम शेफ जो बनाते हैं बिल्कुल माँ के हाथ के जैसा खाना, और कुछ ही मिनट में आप तक पहुंच जाएगा। मैंने ऑर्डर किया था कढ़ाई पनीर, दाल मखनी और परांठे, और गाइस सच बताऊं, एकदम माँ के हाथ के जैसा स्वाद। तो अब देर किस बात की, जल्दी से टिफिट ऐप डाउनलोड करो और घर जैसे खाने का मजा लो। घर से दूर हो पर स्वाद से नहीं, टिफिट, टेस्ट ऑफ होम। जल्दी जाइए और ऑर्डर कीजिए अपने घर जैसा खाना फ्रॉम टिफिट ऐप।